औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आई एम आमिर मिराज एंड यू आर वाचिंग कॉन्सेप्ट कोचिंग। व्यूवर्स, हम 2.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर आज 4 सॉल्व करेंगे और उसका फर्स्ट पार्ट हम सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन ये है कि फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ के दिस एक्सप्रेशन हैज़ दिस इक्वेशन हैज़ इक्वल रूट्स। इक्वेशन हमें गिवन है तो हमने शो करना है कि दीज इसके इक्वल रूट्स होंगे, बट फॉर व्हाट वैल्यू ऑफ के की किस वैल्यू के लिए इस इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो इक्वल होंगे। तो इसे हम सॉल्व करते हैं। आइए इसे सॉल्व करें, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड कीप वाचिंग कॉन्सेप्ट कोचिंग। तो व्यूवर्स, आपका काम चैनल सब्सक्राइब करना है, मेरा काम आपको टीच करना है। तो आइए इसको हम सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसमें a की वैल्यू क्या है, व्हाट इज़ a इक्वल टू दिस इज 2k minus 1 and what is b, this equal to 3k, and what is c, this equal to 3. So discriminant लेंगे b square minus 4ac is the discriminant, this equal to b की वैल्यू पुट करेंगे, this is 3k इसका स्क्वायर माइनस 4, a की वैल्यू है 2k minus 1 और c की वैल्यू क्या है, that is 3. So this is 9k square और this is my 4 3 are 12 minus 12 into 2k minus 1. So इसे आप सॉल्व कर लें। this is 9k square minus 12 2 are 24k and minus minus plus 12. So this is b square minus 4ac और अगर आप यहाँ से कॉमन ले लें तो 3 कॉमन है, 3 is common, this is 3k square minus 3 8s are 24 8k plus 3 4s are 12 plus 4. So for equal roots b square minus 4ac must be equal to 0. तो यहाँ वैल्यू पुट करते हैं, दिस इज 3 इंटू 3k स्क्वेयर माइनस 8k प्लस 4 इक्वल टू 0. दिस implies 3 does not equal to 0. So 3k स्क्वेयर माइनस 8k प्लस 4 इक्वल टू 0. तो अब आप देखिए इसकी फैक्टराइजेशन कर ले। 3 को 4 से मल्टीप्लाई करें 12 आ गया, मल्टीप्लाई करने से 12 आए, ऐड करने से माइनस 8 है, 6 और 2 बन जाते हैं मिड टर्म ब्रेकिंग। दिस इज 3k स्क्वेयर माइनस 6k माइनस 2k प्लस 4 इक्वल टू 0. सो दिस 3k कॉमन, सो वी आर लेफ्ट विद k प्लस 2 माइनस 2 कॉमन, k प्लस 2 इक्वल टू 0. तो इसे आगे सॉल्व करते हैं। जी व्यूअर्स, इससे आगे सॉल्व करते हैं तो वी गेट, यहाँ से आ गया k प्लस 2 कॉमन एंड देन 3k माइनस 2 इक्वल टू 0. सो दिस विल बी आइदर दिस implies k प्लस 2 इक्वल टू 0 और 3k माइनस 2 इक्वल टू 0. सो दिस implies, यहाँ से हमारे पास k की वैल्यू आ जाती है माइनस 2 और यहाँ से हमारे पास k की वैल्यू आती है k इक्वल टू 3k इक्वल टू 2 एंड k इक्वल टू 2/3. तो ये हमारे पास k की वैल्यूज़ आ जाती है। एक वैल्यू हमारे पास ये आ जाती है, दूसरी वैल्यू हमारे पास माइनस 2 आ जाती है। सो व्यूअर्स, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट हम इसका पार्ट 2 सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।